नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गुड़िया। कुकिंग एग्जाम.इन पर आपका स्वागत है। इस समय हमारे देश भारत में कोरोना संकट लगातार बढ़ रहा है। ऐसे में हमें अपने और अपने परिजनों का खास ख्याल रखने की जरूरत है। इसकी कोई दवा तो नहीं, पर आयुष मंत्रालय ने कुछ हमारे घरों में रहने वाले मसालों से ही हमें स्वस्थ रहने के उपाय बताए हैं, क्योंकि बचाव इलाज से बेहतर है। उसी क्रम में आज हम यहाँ पर लेकर आए हैं गोल्डन मिल्क। इसे हम लोग हल्दी दूध के नाम से बहुत पहले से ही यूज़ करते आए हैं और अब आयुष मंत्रालय ने भी इसे हमारी इम्यूनिटी बूस्टर के लिए रिकमेंड किया है। चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया हुआ है 1 कप दूध। दूध तो वैसे कैल्शियम के लिए जाना जाता है, लेकिन गर्म दूध बहुत ही फ़ायदेमंद होता है बहुत सारी बीमारियों में। यहाँ पर हमने लिया है जैगरी यानी कि गुड़, अच्छा रिसोर्स होता है आयरन का। और यहाँ पर हमने लिया है हल्दी। हल्दी की बात करें तो इसमें एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटी फंगल जैसे एजेंट पाए जाते हैं। और यहाँ पर हमने लिया है सौंठ। सौंठ से हमारे गले और सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम दूर होती है, क्योंकि इसमें करक्यूमिन जैसे एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने एक भगोने में अपने दूध को गर्म किया है। जितना भी आपको हल्दी दूध, गोल्डन मिल्क बनाना हो, अपने दूध को सबसे पहले आप गर्म कर लें। इसीलिए हमने यहाँ पर सबसे पहले अपने दूध को गर्म किया है। और गर्म होते होते चलिए थोड़ा सा काम की बात देखते हैं कि गर्म दूध हल्दी के फायदे क्या हैं। अगर हम बात करें गर्म दूध हल्दी से, हमारे फेफड़ों में फंसे कफ आसानी से निकल जाते हैं, सर्दी जुकाम व सांस की तकलीफ से आराम मिलता है और हमारे शरीर को गर्मी भी मिलती है। तो है ना बहुत ज़्यादा फायदेमंद हमारा हल्दी दूध। इसी वजह से शायद आयुष मंत्रालय ने इसे रिकमेंड किया हुआ है। हमारे दूध में एक बॉयल आ चुका है, तो अब यहाँ पर हम अपने सारे मसाले जैसे कि सौंठ, हल्दी वगैरह सबको ऐड करेंगे। हमने यहाँ पर लिया हुआ है सौंठ। सौंठ को हमने पहले ही बताया है, गले की प्रॉब्लम, सर्दी जुकाम के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। सौंठ की जगह पे थोड़ा सा आप अदरक का जूस भी ले सकते हैं। और यहाँ पर हम डाल रहे हैं गुड़। गुड़ जो होता है वो एनर्जी बूस्टर एलिमेंट बोला जाता है, यानी कि वो हमारे कमज़ोरी को दूर करता है। और इसके बाद हमने लिया हुआ है यहाँ पर थोड़ा सा हल्दी। अच्छा, हल्दी में कोई कमी नहीं करेंगे। हल्दी कम से कम 1 कप में या 1 ग्लास में हमें आधा चम्मच तो डालना ही डालना चाहिए। यदि आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो बच्चों के लिए हल्दी थोड़ा कम कर दें, क्योंकि ये थोड़ी गर्म ज़्यादा होती है और प्लस इसका टेस्ट भी बच्चों को पसंद नहीं आता। हल्दी में लाइपोसैकेराइड नामक एक पदार्थ होता है जो शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली या इम्यूनिटी को मजबूत करता है। इस वजह से हल्दी को रिकमेंड किया गया है। ये बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। ये बिल्कुल पकाना नहीं है, आधे घंटे का तामझाम नहीं, बस 5 मिनट। दूध गर्म हो जाए, एक बॉयल आ जाए, इसमें आप सारे एलिमेंट को डाल दीजिए और फिर अपने गैस को तुरंत ऑफ कर दीजिए, क्योंकि कभी कभी गुड़ से भी हमारे जो दूध होते हैं फट सकते हैं। इस वजह से हमें तुरंत गैस को ऑफ कर देना चाहिए। और ये हमारा जो गोल्डन मिल्क है वो रेडी हो चुका है। इस तरीके से हम इसे सर्व कर रहे हैं। हमारे गोल्डन मिल्क और काढ़ा बनाने की रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे हम भारत को कोरोना वायरस से जिता सकें, क्योंकि काढ़ा पिएगा इंडिया तभी तो आगे बढ़ेगा इंडिया। इस तरह से हमारा जो हल्दी दूध है वो बनकर रेडी हो चुका है। लेकिन अभी हमारा वीडियो यहाँ पर ख़त्म नहीं होता है। हमने इस वीडियो के लास्ट में एक एक चीज़ जैसे हल्दी, सौंठ, गुड़ आदि के फायदे से संबंधित स्लाइड्स लगाई हैं। इसे आप हिंदी में पढ़ सकते हैं और साथ में आयुष मंत्रालय की गाइडलाइन भी लगाई गई है, जिसे आप पढ़कर अपने इम्यूनिटी को बढ़ाने के साथ साथ आप अपने नॉलेज को भी बढ़ा सकते हैं। और इसे आप हिंदी में भी पढ़ सकते हैं, लेकिन इसको आप हिंदी में पढ़ने के लिए आपको हमारे काढ़ा वाली रेसिपी में जाना पड़ेगा। इस तरीके से हम यहाँ पर थोड़ा सा शहद ऐड कर देंगे। अगर आप शहद की बात करिए तो शहद में बहुत सारे एंटीसेप्टिक और एंटीबैक्टीरियल एजेंट होते हैं जो कि हेल्प करते हैं, और प्लस इसमें फ्रक्टोज और एमिनो एसिड पाया जाता है। इस वजह से शहद बहुत ज़्यादा गुणकारी होती है। और अगर हम बात करें शहद की, तो शहद को खाली गर्म पानी के साथ भी रिकमेंड किया जाता है। इस वजह से इसे ज़रूर लें। और अगर हम बात करें यहाँ पर हल्दी की, तो हल्दी जो होती है, हल्दी में लाइपोपॉलीसैकेराइड नामक एक पदार्थ होता है जो शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली या इम्यूनिटी को मजबूत करता है। यानी कि
हमें इन सारे मसालों को यूज़ करके हल्दी दूध लेना है और इस तरीके से हमारा हल्दी दूध बनकर तैयार हो चुका है। तो बनाइए, पीजिए और अपना और अपने परिजनों का ध्यान रखते हुए हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लीजिए। थैंक यू।